Dear students, today we will start our unit number 4, that is oscillators. In the last lecture, in case of feedback in amplifiers, we have give you the idea about the oscillators, where we have done in case of positive feedback, when that A beta is equal to 1. I have told you, when A beta is equal to 1, or we can say ki feedback is such that its gain multiplied by feedback factor beta is equal to 1, then we got the closed loop gain that came out to be infinity. And I have told you that gain is infinity, it means we are getting output without any input. And I have told you that this condition is named as Barkhausen condition. And I also told you at that time that this is the basic condition for an transistor to work as an oscillator. So in case of oscillators, when we talk about, the first thing which come in our mind is, what is an oscillator? A circuit which generates alternating voltages from DC supply is known as oscillator. Or we can say, it is simply a device which convert the DC power into an AC power. Or an AC oscillator is an electronic device which converts DC power from the supply. It takes DC power from the supply what we have applied, and it converts it in AC power on the load. Means, from the input part, we take the DC power from the battery which we have applied, and it converts that DC power into AC power, and that AC power should be we get at the load resistance, means in form of output without applying any external input signal to it. It means, again, the condition came given that gain it is infinity, because without applying any external input signal to it, we are getting output. The oscillators, they produced waves which can be sinusoidal, or they can be square. Whenever these type of circuits, they produce square waves, these are called multivibrators. And when these waves are sinusoidal, these are named as oscillators. Amplifier circuit made to produce undamped or sustained oscillations are called oscillators. Now again the question comes, what are undamped oscillations or damped oscillations? Damped oscillations are the oscillations in which the amplitude of the oscillations that decreases continuously with the time, and ultimately it becomes zero. And in case of undamped oscillation, the amplitude maintained at a fixed level. And if we want to make a transistor an amplifier, then the oscillations, they must be undamped, otherwise after some time they will be gone away or they will be diminished. So this is the necessary condition, that the oscillations, they must be undamped oscillations. The basic component of an oscillator is the tank circuit. The question is, what is tank circuit? Any circuit which has an inductor and a capacitor in parallel is a tank circuit. किसी भी oscillator में जब हम बात करेंगे कि हम oscillator बना रहे हैं, तो जो necessary चीज उसके अंदर हमें चाहिएगी, वो कौन सा होगा? वो ये tank circuit होगा. एक capacitor और एक inductor एक दूसरे के parallel में. A tank circuit is a simple oscillator. However, the amplitude of the oscillation, they decreases in this circuit, because you can see in this circuit we have not applied any DC power. It means for undamped oscillations, the power required for maintaining the amplitude at a constant level, the DC power which require, we are not getting that power in this circuit. So whenever the potential difference exists across a capacitor, it's a basic thing, ki whenever the potential difference exists across a capacitor plate, it stores energy in form of electric field. It means it stores energy which is electrical energy. Similarly, whenever current flows through an inductor, the energy stored is magnetic energy.
So that's why it will stored in form of magnetic field. So it is a tank circuit. Whenever we will constitute any oscillator, it will be there in the circuit. Now the question is, how oscillations are produced in a tank circuit? Tank circuit है, हमने ये तो कह दिया कि जब भी होगा वो tank circuit होगा, ठीक है, electrical energy store करता है जब capacitor होगा, ठीक है, magnetic energy store करता है जब inductor होगा, लेकिन इसमें से produce कैसे होती हैं? और जो oscillations हमारे tank circuit में produce होती हैं, वही हमारा oscillations का principle है। तो अगर तुम्हारे पास question ये आ जाता है कि what is the principle of oscillator? तो this is the principle of oscillator। अगर तुम्हारे पास हो जाता है कि tank circuit क्या है, उसमें oscillation कैसे produce होती हैं, वो भी यही है। तो दोनों की दोनों चीजें आपके यहीं पे आएंगी। Now let us suppose हमने यहाँ पे एक capacitor लगा दिया और एक inductor लगा दिया। Suppose C is the capacitor, L is the inductor। Capacitor के हमारे पास दो प्लेट हैं, एक प्लेट A है जो positively charged है। Initially जब हमने लेके चले तो A हमारे पास क्या है, A is positively charged and B is negatively charged। जब A positive charge है, B negative charge है, it means there exists an electric field from plate A to plate B, क्योंकि positive से negative हमारी electric field की direction होती है, तो electric field हमारा इसके बीच में exist करता है। जैसे ही हम key को close करेंगे, key को close करने से क्या होगा, ये negative potential है, ये positive potential है, इसका मतलब हमने दोनों को join कर दिया। इसका मतलब क्या है कि electrons हमारे move करेंगे इस circuit में, इस direction में, ऐसे नेगेटिव से हमारे इलेक्ट्रॉन्स मूव करना शुरू करेंगे थ्रू दिस की, क्योंकि हमने इसको क्लोज कर दिया, और एल से पास होते हुए ये ए प्लेट पे जाएंगे जैसे कि इसके अंदर है। जब हमारे पास इलेक्ट्रॉन्स यहां से यहां जाएंगे, इट मींस जो करंट की डायरेक्शन होगी वो इससे अपोजिट होगी। जब करंट की डायरेक्शन इससे अपोजिट होगी तो इसका मतलब क्या है कि जो ये इंडक्टर है इसमें से क्या है, करंट धीरे धीरे मूव करना शुरू होगा। तो इसका मतलब क्या है, करंट का लेवल बढ़ेगा तो फ्लक्स चेंज होगा। वेन एवर करंट फ्लोज थ्रू दिस इंडक्टर, इट मीन्स द एनर्जी इज मैग्नेटिक एनर्जी। तो जैसे जैसे ये हमारा जो कैपेसिटर है ये डिस्चार्ज होना शुरू होगा, वैसे वैसे जो करंट है वो इंडक्टर के थ्रू फ्लो करना शुरू करेगा, और जैसे जैसे करंट इंडक्टर के थ्रू फ्लो करना शुरू करेगा तो हमारी क्या है, जो इलेक्ट्रिकल एनर्जी है वो डिक्रीज करनी शुरू हो जाएगी, और जो मैग्नेटिक एनर्जी है वो इंक्रीज करनी शुरू हो जाएगी। और एक टाइम आएगा जब हमारे पास प्लेट ए और प्लेट बी दोनों का जो पोटेंशियल है वो इक्वल हो जाएगा, इट मीन्स जो इलेक्ट्रिकल एनर्जी है वो सारी की सारी हमारी कन्वर्ट होगी मैग्नेटिक एनर्जी के अंदर। लेकिन क्योंकि इंडक्टर का जो बेसिक प्रिंसिपल है वो ये कहता है कि जब तक इसके अंदर जब करंट फ्लो करता है तो ये इसके अंदर फ्लक्स के चेंज को अपोज करता है, लेंज़ लॉ। तो जब करंट पहले तो मूव कर रहे हैं, ठीक है, जब दोनों पोटेंशियल होगी तो क्या है कि करंट धीरे धीरे डिक्रीज करना शुरू होगा, लेकिन जो ये इंडक्टर है हमारा ये उसको अपोज करेगा, करंट को डिक्रीज नहीं होने देगा। इसका मतलब क्या है कि जो इलेक्ट्रॉन्स का मोशन है वो इलेक्ट्रॉन्स का मोशन कंटिन्यू रहेगा। कब तक कंटिन्यू रहेगा, जब तक हमारा प्लेट ए पे नेगेटिव पोटेंशियल नहीं आ जाता और प्लेट बी उसके कोरस्पोंडिंग पॉजिटिव पोटेंशियल पे नहीं चली जाती। और जैसे ही हमारे पास इसके ऊपर पॉजिटिव पोटेंशियल आएगा, इसके ऊपर नेगेटिव पोटेंशियल आएगा, अगेन इलेक्ट्रिक फील्ड इज देयर। व्हेन एवर इलेक्ट्रिक फील्ड इज देयर, अगेन द एनर्जी विल बी इलेक्ट्रिकल। पहले हमारे पास ए जो फिगर है इसके अंदर क्या है कि जो एनर्जी है वो हमारे पास इलेक्ट्रिकल एनर्जी थी। करंट जैसे ही की को क्लोज किया, करंट बढ़ना शुरू किया, फिर क्या है, करंट घटना शुरू किया, और जब ये दोनों के पोटेंशियल सेम हो गए थे, तो दोनों के दोनों पोटेंशियल सेम हो गए तो सारी की सारी जो एनर्जी है वो इलेक्ट्रिकल से कन्वर्ट होके मैग्नेटिक में चली गई थी। फिर वो क्योंकि उसने उसको स्टॉप नहीं होने दिया, तो जब अपोजिट हो गया तो दोबारा मैग्नेटिक एनर्जी हमारी क्या है वो डिक्रीज होनी शुरू हो गई और इलेक्ट्रिकल एनर्जी इंक्रीज होनी शुरू हो गई। अब जब सी केस आ गया, जब हमारे पास ये अपोजिट हो गया जो इसकी पोलैरिटी है, तो इसका मतलब अगेन इलेक्ट्रोस्टैटिक फील्ड इज देयर, एनर्जी इज इलेक्ट्रिकल, अगेन मैग्नेटिक एनर्जी इज जीरो। फिर जो इसके अंदर हुआ था बी के अंदर, उससे अपोजिट हमारा डी के अंदर होगा। इसका मतलब क्या है कि इलेक्ट्रॉन फिर से फ्लो करना शुरू करेंगे, करंट हमारा इसके थ्रू एल के थ्रू फिर फ्लो करना शुरू करेगा। जब करंट हमारा एल के थ्रू फ्लो करना शुरू करेगा, इसका मतलब क्या है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी इज अगेन कन्वर्टिंग इनटू मैग्नेटिक एनर्जी। जब ये मैग्नेटिक, तो धीरे धीरे क्या है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी कम होनी शुरू हो जाएगी, मैग्नेटिक एनर्जी बढ़नी शुरू हो जाएगी, और जो करंट है इसके अंदर सेट हो जाएगा। अगेन लेंज़ लॉ इसका अपोज करेगा, तो इससे अपोजिट क्या है कि जो इलेक्ट्रॉन्स हैं वो यहाँ से मूव करके सारे के सारे यहाँ इकट्ठे हो जाएंगे,
होंगे, तो जब यहाँ इकट्ठे हो जाएंगे तो इस पे दोबारा से नेगेटिव पोटेंशियल आ जाएगा, इस पे दोबारा से पॉजिटिव पोटेंशियल आएगा, तो क्या है दोबारा से हमारे पास ये वाली सिचुएशन आ जाएगी। तो जब ये वाली सिचुएशन आएगी, अब ये सिचुएशन वही है जो हमारी ए वाली सिचुएशन थी, इसका मतलब क्या है कि जो करंट है हमारा वो पहले इलेक्ट्रिकल एनर्जी, दूसरे केस में मैग्नेटिक एनर्जी, फिर इलेक्ट्रिकल एनर्जी, फिर मैग्नेटिक एनर्जी, फिर इलेक्ट्रिकल एनर्जी, और इस तरह से जो करंट है, अब ये देखिए इसके अंदर जो हमारे पास करंट की डायरेक्शन थी वो सपोज इस डायरेक्शन में थी, दूसरे केस में जो करंट की डायरेक्शन थी वो इस डायरेक्शन में थी। इसका मतलब क्या है, जो करंट की डायरेक्शन है इट चेंजेस कंटिन्यूअसली एंड द एम्पलीट्यूड, पहले हमारे पास करंट इंक्रीज करता है, फिर हमारे पास करंट डिक्रीज करता है, फिर अपोजिट डायरेक्शन में इंक्रीज करता है, फिर डिक्रीज करता है, और ये हमारे पास क्या, सिंपल एक सिनुसोइडल वेव। इसका मतलब इट इज एन ऑसिलेटर। और जब हम दोबारा ई वाले डायग्राम पे आ जाते हैं, इसका मतलब क्या है, दोबारा हम इनिशियल पोजीशन पे आ गए, फिर से वही चीज कि पॉजिटिव में करंट बढ़ेगा, फिर पॉजिटिव में करंट घटेगा, फिर नेगेटिव में करंट बढ़ेगा, फिर नेगेटिव में करंट होगा। तो जब ये प्रोसेस हमारा कंटिन्यू रहता है और जो ऑसिलेशंस हैं वो कंटिन्यूसली उसके अंदर प्रोड्यूस होती रहती हैं, तो द प्रोसेस इज रिपीटेड अगेन एंड अगेन सेटिंग ऑसिलेटरी करंट इन द सर्किट, और सर्किट के अंदर जो ऑसिलेशंस हैं वो हमारी उसी तरह से मेंटेन रहती हैं। एंड द फ्रीक्वेंसी ऑफ द ऑसिलेशंस प्रोड्यूस्ड इज, अगर हम फॉर्मूले की बात करें कि जो ऑसिलेशंस हमारे प्रोड्यूस होंगे वो किस किस चीज पर डिपेंड करते हैं, तो फ्रीक्वेंसी का जो फॉर्मूला है वो हमारे पास है कि न्यू फ्रीक्वेंसी इज इक्वल टू 1/2 pi अंडर रूट 1/LC माइनस R² / 4L, वेयर दिस L इज द इंडक्टर जो हमने यूज किया उसकी इंडक्टेंस है, C जो हमने कैपेसिटर यूज किया है उसकी कैपेसिटेंस है, R जो भी सर्किट का रेजिस्टेंस होगा, क्योंकि रेजिस्टेंस अपने आप जनरेट हो जाता है, तो जो भी रेजिस्टेंस होगा सर्किट का, तो R हमारे पास वो रेजिस्टेंस है, और L वही इंडक्टर है, पाई कांस्टेंट है। इसका मतलब जब हमारे पास किसी भी टैंक सर्किट के अंदर हम L, C और अगर R भी फिक्स कर पाएं तो हम उसकी फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑसिलेशंस को फिक्स कर सकते हैं। तो जब भी हम कोई भी ऑसिलेटर यूज करेंगे उसके अंदर मेन जो हमारा पार्ट रहेगा वो रहेगा कि टैंक सर्किट को यूज करना है, और टैंक सर्किट के अलोंग जो हमारे पास करंट की डायरेक्शन है वो कंटिन्यूअसली चेंज होती रहती है, और उसका जो एम्पलीट्यूड है वो भी पहले बढ़ता है, फिर घटता है, फिर अपोजिट डायरेक्शन में बढ़ता है, फिर घटता है, तो इस तरह से जो ऑसिलेटर है वो काम करता है। लेकिन सबसे बड़ी प्रॉब्लम जो हमारी इसके अंदर आती है कि इस केस में हमारे पास जो ऑसिलेशंस होंगी वो इस टाइप की होंगी, एंड दिस टाइप ऑफ ऑसिलेशंस आर डैम्प्ड ऑसिलेशंस, कि हमारे पास पहले सपोज प्रोड्यूस हुआ लेकिन जो इसका एम्पलीट्यूड है वो धीरे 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 डिक्रीज होता चला जाएगा और अल्टीमेटली ये खत्म हो जाएगा। टाइम के साथ अगर हम एम्पलीट्यूड का ग्राफ देखेंगे तो इस तरह से करेगा, अगर अटिल द टैंक सर्किट यूज करें, क्योंकि लॉसेज हमारे पास हर केस हर उसमें होते हैं, रेजिस्टेंस भी है सर्किट का, हीटअप भी होगा सर्किट, तो इस कारण से जो टोटल एनर्जी है वो हमें हमारी कन्वर्ट होती रहती है, जब इलेक्ट्रिकल से मैग्नेटिक या मैग्नेटिक से इलेक्ट्रिकल होगी तो हो सकता है कि बीच में कुछ एनर्जी हमारे हीट एनर्जी के फॉर्म में भी कन्वर्ट हो जाए, और जब हीट एनर्जी के फॉर्म में कन्वर्ट होगी तो वो टोटल एनर्जी से डिक्रीज करेगी, और जब टोटल एनर्जी से डिक्रीज करेगी तो हमारा जो एम्पलीट्यूड है करंट का वो धीरे धीरे डिक्रीज होता चला जाएगा, और जो ऑसिलेशंस हैं दे विल बी डैम्प्ड ऑसिलेशंस। नाउ इन ऑर्डर टू प्रोड्यूस अनडैम्प्ड ऑसिलेशंस द एनर्जी हैज टू बी सप्लाइड फ्रॉम द एक्सटर्नल सोर्स। इसका मतलब अगर हमें अनडैम्प्ड ऑसिलेशंस इसके बनाने हैं तो हमें कहीं ना कहीं सर्किट के अंदर बैटरी अप्लाई करनी पड़ेगी, एक्सटर्नल सोर्स से हमें सप्लाई देनी पड़ेगी, एंड इफ देयर इज नो डैम्पिंग, और जब हम सप्लाई दे देंगे तो हमारे पास जो एक्सटर्नल है वो इसके अंदर धीरे धीरे ऐड हो जाएगी, और जब ऐड हो जाएगी तो हमारे पास जो ऑसिलेशंस होंगे दे विल बी ऑफ कॉन्स्टेंट एम्पलीट्यूड, यू मे सी कॉन्स्टेंट एम्पलीट्यूड, तो इन ऑसिलेशंस को हम बोलते हैं अनडैम्प्ड ऑसिलेशन। और इफ देयर इज नो डैम्पिंग, इसका मतलब अनडैम्प्ड ऑसिलेशंस के लिए तो हमारा जो रिलेशन था पीछे, जो ये वाला रिलेशन था, ये रिलेशन हमारा कन्वर्ट हो जाता है इस रिलेशन के अंदर कि न्यू इज इक्वल टू 1/2 pi अंडर रूट LC। तो पहला केस तो ये हो गया कि इट बिकम्स इंडिपेंडेंट ऑफ R, R इसके अंदर कहीं नहीं आता, तो हमारे पास L रोल प्ले करता है, C रोल प्ले करता है, और L और C की वैल्यू को अगर हम फिक्स कर देते हैं तो हम फ्रीक्वेंसी ऑफ अनडैम्प्ड ऑसिलेशंस को फिक्स कर सकते हैं। एंड दिस सर्किट when we give a supply, this circuit in this case is said to be parallel resonant circuit, and whenever there is parallel resonant circuit its impedance is given by Z is equal to L by RC, but impedance depends on R also. So
एल पे डिपेंड करेगा, सी पे डिपेंड करेगा, आर पे डिपेंड करेगा. तो जो इंपीडेंस है दैट इज गिवन बाय जेड इज इक्वल टू एल ओवर आर सी. तो एक्चुअल में हम ये सप्लाई देंगे कहाँ से, हम क्या करेंगे कि हम आउटपुट से जब भी हम उसके अंदर ट्रांजिस्टर को यूज़ करेंगे या सर्किट में इसके अंदर यूज़ करेंगे, हम क्या करेंगे, मैंने जैसे पिछले लेक्चर में भी आपको बताया था कि फीडबैक का काम ही यही है. हम क्या करेंगे कि आउटपुट से कुछ पार्ट उठा के और उसी फेज में हम इनपुट के साथ डाल देंगे. तो हर एक केस में जो आउटपुट है वो पार्ट आके इनपुट के साथ ऐड होता चला जाएगा. जब वो ऐड होगा तो अल्टीमेटली जो ऑसिलेशंस है वो जो डिक्रीज होना था वो पार्ट उसको फीडबैक से मिल जाएगा. पीछे से सप्लाई हमारे बेशक कॉन्स्टेंट है या नहीं भी है, तो जितना हमारा डिक्रीज हुआ था वो हमें एज फीडबैक आउटपुट सिग्नल से ही मिल जाएगा. जब वो ऐड हो जाएगा तो जो ऑसिलेशंस है दे विल बी अनडैम्प्ड ऑसिलेशंस. तो इन एन ऑसिलेटर वी प्रोड्यूस अनडैम्प्ड और सस्टेंड ऑसिलेशंस बाय प्रोवाइडिंग एन अप्रोप्रिएट फीडबैक इन द इनपुट सिग्नल. हम अप्रोप्रिएट फीडबैक इनपुट सिग्नल में डाल के जो ऑसिलेशंस हैं उनको अनडैम्प्ड ऑसिलेशंस बना सकते हैं. उसके बाद जो नेक्स्ट आता है वो आता है क्लासिफिकेशंस ऑफ ऑसिलेटर, कि ऑसिलेटर हमारे पास कितने टाइप के होंगे और कौन कौन से होंगे. तो ऑसिलेटर कितने टाइप के होंगे वो डिपेंड करेगा कि हम क्लासिफिकेशन किस बेस पे कर रहे हैं. अगर क्लासिफिकेशन हम कर रहे हैं ऑन द बेसिस ऑफ मेथड ऑफ प्रोडक्शन ऑफ ऑसिलेशंस, तो इस केस में हमारे पास दो तरह के हो सकते हैं. पहला है फीडबैक ऑसिलेटर. फीडबैक ऑसिलेटर कौन सा होगा कि इफ ए पोर्शन ऑफ आउटपुट पावर इज फेड बैक इनटू द इनपुट सर्किट इन द प्रॉपर फेज विद द स्टार्टिंग पावर सो दैट इट बिकम्स इक्वल टू द ओरिजिनल इनपुट सिग्नल ऑफ द एम्पलीफायर. बाहर से हम आउटपुट उठा के इनपुट में इस तरह से सिग्नल के साथ शुरू में ही डाल देंगे कि हमारे पास सिग्नल की जरूरत ही ना पड़े, और क्योंकि वो फेज में होगा तो हमारे पास जो आउटपुट आएगा वो विदाउट एनी इनपुट आएगा. और या हम कह सकते हैं कि जो फीडबैक होगा वो हमारे पास इनपुट सिग्नल की तरह ही काम करेगा, एंड दिस फीडबैक इज पॉजिटिव फीडबैक, हमने लास्ट टाइम किया था. दूसरा हमारे पास ऑसिलेटर हो सकता है नेगेटिव रेजिस्टेंस ऑसिलेटर. नेगेटिव रेजिस्टेंस ऑसिलेटर का क्या है कि हम ऐसी सर्किटरी यूज करेंगे कि जो रेजिस्टेंस प्रोड्यूस हो रहा है इस सर्किट के अंदर, जिसके कारण से हमारी डैम्पिंग आ रही है, जिसके कारण से एम्पलीट्यूड डिक्रीज कर रहा है, जिसके कारण से हमारी एनर्जी डिक्रीज कर रही है. हम एक नेगेटिव रेजिस्टेंस ऐसा अप्लाई करेंगे कि जो उस रेजिस्टेंस के इफेक्ट को नलीफाई कर देगा. जिस रेजिस्टेंस के कारण से एनर्जी डिक्रीज कर रही है, जिस रेजिस्टेंस के कारण से डैम्पिंग आ रही है, अगर हम उसको नलीफाई करने के लिए, उसको जीरो करने के लिए हम एक नेगेटिव रेजिस्टेंस उसके अंदर डाल दें, किसी भी तरह से अगर हम नेगेटिव रेजिस्टेंस डाल दें तो क्या होगा, डैम्पिंग अपने आप खत्म हो जाएगी, क्योंकि वो उस रीजन को ही खत्म कर देगा जिसके कारण से सर्किट के अंदर या सिग्नल के अंदर या ऑसिलेशंस के अंदर डैम्पिंग आ रही है. तो अगर हम कोई नेगेटिव ऐसा रेजिस्टेंस अप्लाई कर देंगे तो दैट इज ए नेगेटिव रेजिस्टेंस ऑसिलेटर. तो ट्रांजिस्टर प्रोवाइड्स नेगेटिव रेजिस्टेंस विच कैंसल्स द पॉजिटिव रेजिस्टेंस ऑफ द एसोसिएटेड सर्किट एंड दिस प्रोड्यूसेस ऑसिलेशंस. आरसी सर्किट हमारा इस तरह से काम करता है कि अगर हम कोई आरसी सर्किट यूज करते हैं वो हमारा इस तरह के ऑसिलेटर्स के तरह काम करता है. दूसरा आता है हमारे पास नेचर ऑफ द वेवफॉर्म जनरेटेड, कि किस तरह की वेवफॉर्म फाइनली हमें ऑसिलेशंस में मिल रही है. अगर हमारे पास जो वेवफॉर्म मिल रही है अगर वो सिनुसोइडल है, सिनुसोइडल कह दो या हार्मोनिक कह दो, अगर वो सिनुसोइडल है या हार्मोनिक है तो दैट ऑसिलेटर इज ए सिनुसोइडल और हार्मोनिक ऑसिलेटर. This type of oscillator produces harmonic or nearly harmonic waveform of fixed frequency. तो इसके types कौन कौन सी हैं? Hartley oscillator हो सकता है, Colpitt oscillator हो सकता है, RC phase shift oscillator हो सकता है. ये वैसे तो oscillator syllabus में होते हैं लेकिन तुम्हारे syllabus में इसमें से सिर्फ एक Hartley oscillator है. Hartley oscillator हम आगे करेंगे, Colpitt और RC phase shift तुम्हारे syllabus में नहीं है. तो बट ये तीनों जो टाइप हैं ये हमारे पास sinusoidal wave generate करने. दूसरा हमारे पास आ सकता है नॉन सिनुसोइडल. नॉन सिनुसोइडल मतलब कोई भी अगर साइन वेव के अलावा कोई भी वेव प्रोड्यूस करता है, चाहे वो स्क्वेयर वेव हो, चाहे वो साटूथ वेव हो, चाहे वो ट्रेंगुलर वेव हो, अगर कोई और वेव फॉर्म वो ऑसिलेटर हमारा प्रोड्यूस करता है तो उन ऑसिलेटर्स को हम बोलते हैं नॉन सिनुसोइडल ऑसिलेटर्स और रिलैक्सेशन ऑसिलेटर्स. जो एग्जांपल्स हैं हमने बिल्कुल स्टार्टिंग में किया था कि अगर कोई स्क्वेयर वेव बताता है तो दैट इज ए मल्टी वाइब्रेटर. सिमिलरली अगर कोई ट्रेंगुलर वेव भी जनरेट करता है या साटूथ वेव भी जनरेट करता है तो भी वो हमारा नॉन हार्मोनिक ऑसिलेटर ही है, नॉन सिनुसोइडल ऑसिलेटर ही रहेगा. तीसरा आता है ऑन द बेसिस ऑफ फ्रीक्वेंसी,
जो हमारे पास फाइनली वोल्टेज आ रही है उसकी फ्रीक्वेंसी क्या है। अगर ऑडियो फ्रीक्वेंसी रेंज का है, ऑडियो फ्रीक्वेंसी का मतलब है कि अगर जो फ्रीक्वेंसी ऑफ प्रोडक्शन फ्रॉम द ऑसिलेटर इज बिटवीन 20 हर्ट्स टू 20 किलो हर्ट्स, तो दैट मीन्स दैट इज ए ऑडियो फ्रीक्वेंसी ऑसिलेटर। दूसरा आता है रेडियो फ्रीक्वेंसी ऑसिलेटर। रेडियो फ्रीक्वेंसी सिंपली रेडियो फ्रीक्वेंसी के बीच में, अगर हमारे पास जो फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑसिलेशन है वो 20 किलो हर्ट्स से 30 मेगा हर्ट्स के बीच में है, तो दैट इज ए रेडियो फ्रीक्वेंसी ऑसिलेटर। रेडियो फ्रीक्वेंसी ऑसिलेटर्स आर यूज्ड फॉर रेडियो ब्रॉडकास्टिंग। जो रेडियो स्टेशन हम यूज करते हैं, जो FM हम यूज करते हैं, तो वो जो ऑसिलेटर्स होते हैं, वो जो फ्रीक्वेंसी प्रोड्यूस करते हैं, वो होते हैं रेडियो फ्रीक्वेंसी ऑसिलेटर्स। तीसरी तरह का होता है वेरी हाई फ्रीक्वेंसी ऑसिलेटर्स। वेरी हाई फ्रीक्वेंसी कौन से? जो रेडियो फ्रीक्वेंसी से भी ज्यादा की हो, वीडियो फ्रीक्वेंसीज बेसिकली। तो वीडियो फ्रीक्वेंसीज कौन सी होती हैं? जो 30 मेगाहर्ट्ज से 300 मेगाहर्ट्ज के बीच की फ्रीक्वेंसी को जो प्रोड्यूस करता है, ये हमारे पास वीडियो टेलीकास्टिंग के लिए यूज होती है, जैसे कि हम टेलीविजन में यूज करते हैं। जो टीवी है, टीवी को प्रोड्यूस करने के लिए, टीवी के अंदर पिक्चर्स को प्रोड्यूस करने के लिए, वीडियो सिग्नल को प्रोड्यूस करने के लिए जो ऑसिलेटर्स होते हैं, दे आर वेरी हाई फ्रीक्वेंसी ऑसिलेटर। फिर वेरी हाई फ्रीक्वेंसी के बाद आता है अल्ट्रा हाई फ्रीक्वेंसी। अल्ट्रा हाई फ्रीक्वेंसी जो 300 मेगाहर्ट्ज से 3 गीगाहर्ट्ज के बीच की जो फ्रीक्वेंसी को प्रोड्यूस करते हैं, दे आर अल्ट्रा हाई फ्रीक्वेंसी ऑसिलेटर्स। उसके बाद आता है माइक्रोवेव ऑसिलेटर्स। माइक्रोवेव ऑसिलेटर्स क्या हैं? जो इससे भी ज्यादा फ्रीक्वेंसी, 3 गीगाहर्ट्ज से लेके सेवरल गीगाहर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी के जो ऑसिलेशंस को प्रोड्यूस करें, वो जो ऑसिलेटर्स हैं, दे आर माइक्रोवेव ऑसिलेटर्स। तो आज के लेक्चर में हम इतना ही करते हैं कि हमने बेसिक प्रिंसिपल कर लिया, ट्यून्ड सर्किट, हमने टैंक सर्किट किया, टैंक सर्किट के बाद हमने उसकी बेसिक वर्किंग की, जो हमारे पास किसी भी ऑसिलेटर का बेसिक प्रिंसिपल होता है। उसके बाद हमने डैम्पिंग और अनडैम्पिंग वाला पार्ट किया कि हम डैम्पिंग को कैसे कवर अप कर सकते हैं, अनडैम्प्ड ऑसिलेशन कैसे होते हैं, उनकी फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑसिलेशंस क्या होंगी। फिर हमने किया कि हम ऑसिलेटर्स को किस किस बेस पे क्लासीफाई कर सकते हैं, हमने डिफरेंट टाइप्स की ऑसिलेटर्स की। तो इसके बाद हम जो नेक्स्ट लेक्चर है, नेक्स्ट लेक्चर में हम ट्यून सर्किट्स के बारे में करेंगे, हम बार्कहाउज़न क्राइटेरिया के बारे में करेंगे, हालांकि हम पहले कर चुके हैं, लेकिन हम ऑसिलेटर पॉइंट ऑफ व्यू से करेंगे कि बार्कहाउज़न कंडीशन क्या है, कब हमारे पास कोई भी जो एम्पलीफायर है वो ऑसिलेटर का काम करेगा। उसके बाद हम सिंपल वर्किंग करेंगे कि कॉमन बेस या कॉमन कलेक्टर, जब ट्रांजिस्टर को हम यूज़ करते हैं उसके अंदर टैंक सर्किट लगा के, तो वो ऑसिलेटर की तरह कैसे काम करता है। तो आज का जो लेक्चर है वो हमारा यहीं पे ख़त्म होता है। इसमें किसी को कोई प्रॉब्लम हो, कोई चीज़ पूछनी हो, तो बेटा आप फ़ोन पे, व्हाट्सएप पे या मेल के थ्रू आप कभी भी पूछ सकते हैं, तो आपको उसका जवाब मिल जाएगा। तो उसके लिए आप पढ़ें, तैयारी करें, बुक से पढ़ें, और जो भी क्वेरी होती है वो हम बाद में डिस्कस करेंगे। ओके, थैंक यू।